आइए हम आपको अप्या टमटम का फ्यूल पंप रिपेयरिंग कैसे कराया जाता है दिखाते हैं। ये यहाँ पर से डीजल लीक हो रहा था और ये पिकअप भी ज़रा कम होता है इसे क्या है काट कर फेंकना नहीं चाहिए। इसके अंदर का एक किट आता, किट डाल देते ही रेडी हो जाएगा। पहले स्टार के स्क्रू को लेने का, ये स्टार स्क्रू पूरे कंप्लीट हो गए और ये जो किट है इसे दबाकर ऐसा प्रेस कर दिए तो ओपन हो जाएगी। इसका एक खांचा रहता, ये खांचा जो है यहाँ आकर अटकेगा और ये 8 नंबर का जो ये है इसे भी ओपन कर लेते हैं। इसमें भी कचरा अटकेगा। इसे भी अच्छे से क्लीन कर लेना चाहिए। ये कचरा जो अंदर ही है, अब इसे अच्छे से धो लेंगे हम। इसे अच्छे से क्लीन कर लीजिए पहले। ये अच्छे से क्लीन हो गया है। मार्केट में ऐसे एक किट मिलेगी, ऐसी किट मिलेगी आपको मार्केट में। इसका जो खांचा है ये देख रहे हैं खांचा, जो होल दिख रहा है इसके अंदर जाकर प्रेस होगा। ये जो सेंटर में जो गैप दिख रहा है चोंच के सर का, इसे क्या है खांचा जो ऐसा रहेगा, इसे ऐसा रखकर जैसे हमने खोला था वैसे ही रिपीट ऐसा फिरा देंगे इसे, तब जाके वो खांचे में अटकेगा। फर्स्ट प्रेस करके ऐसा फिराना चाहिए और यहाँ पर आपको मार्क बताएगा, ये ऐसा बैठेगा गाड़ी पे। ये मार्क ऐसे ही खांचे के हिसाब से रखना। मार्क जो है अंदर जाएगा डीजल, ये मेन डीजल जाएगा अंदर से, इधर से बाहर आएगा। अब हम पूरे स्क्रू लगा देंगे, इसे अच्छे से टाइट कर देंगे हम। ये हो गया फुल टाइट और इसकी जो जाली है हम इंस्टॉल कर देंगे अब। और जो ये कैप है, ये जाली जो है कचरा जो टैंक में जो डीजल का कचरा बनाएगा वो वहाँ यहाँ पर इस स्टॉक कर देंगे। 8 नंबर का बोर्ड बिठा देंगे। और हो गया आपका फ्यूल पंप रेडी। बस इतना ही है। ये क्या फेंकने से पूरा बॉडी ख़राब हो जाता है, किट डालने से पूरा रेडी हो गया आपका सस्ते में काम।